अस्सलाम वालेकुम। आज हम ज़ूम के ज़रिए कनेक्ट होने का तरीका सीखेंगे। ज़ूम इंस्टॉल कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से। उसके बाद उसको यहाँ से ओपन कर लेना है। यूँ इस तरह हमने इसको स्टार्ट लेना है। स्टार्ट होने के बाद जो भी न्यू यूज़र है जिनकी आईडी अभी तक नहीं बनी, यहाँ से जॉइन अ मीटिंग क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर होस्ट का आईडी पूछा जाएगा। होस्ट वो जो आपको पढ़ाना चाहता है, जो आपका सर है, टीचर है, वो आपको अपने व्हाट्सएप के ज़रिए या मैसेज के ज़रिए एक आईडी और पासवर्ड सेंड करेगा। अपने यहाँ पर उसका आईडी लगाना है। तो हम ये आईडी ऑलरेडी मेरे मोबाइल में था, मैंने लगा दिया। आईडी लगाने के बाद हमने ज्वाइन मीटिंग करनी है। हमारी मीटिंग स्टार्ट होने के लिए रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने एक पासवर्ड लगाना है जो आपको आपका सर या टीचर सेंड करेगा। तो यहाँ पर ये पासवर्ड मैंने लगा दिया है। ये ज़हन में रखिएगा, पासवर्ड लगाते वक्त जो जो लफ्ज़ कैपिटल हैं, स्मॉल हैं, उनका लिहाज रखिए। तो ये हमने पासवर्ड लगाने के बाद ओके कर दिया। तो इस तरह हमारे पास दूसरा मोबाइल भी है, हम उसके ज़रिए इसको तो यूँ हमारी ये ज़ूम रेडी टू स्टार्ट हो गई। स्टार्ट के लिए तैयार है। हमारी ज्वाइन मीटिंग क्लिक होगी। इसके बाद कॉल ओवर इंटरनेट कनेक्ट कर ये लाजमी करें। यहाँ से आपकी आवाज़ अगले वाले आपके सर या टीचर को जाएगी। ये हमने इसको करा। इसके बाद हमारी जो है मीटिंग स्टार्ट हो गई। ये मैं इस चीज़ आप ध्यान में रखिए, इसके नीचे 3 डॉट्स और इसको आप स्क्रीन को लेफ़्ट राइट या लेफ़्ट करेंगे, ये आपको 2-3 ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे। हम इसको पहले राइट करते हैं। राइट करने के बाद यहाँ पर टाइप टू स्पीक आप इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप स्पीकिंग करेंगे तो आगे वाले आपको सर या टीचर को कॉल की आवाज़ जाना शुरू हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपके आगे आवाज़ ना जाए आपका, तो आप इसको दोबारा से क्लिक करें तो इस तरह आपका माइक्रोफोन बंद हो जाए। फिर आप क्लिक कर देंगे, आपकी आवाज़ जाना स्टार्ट हो जाएगी। इन केस अगर किसी की आवाज़ नहीं जा रही, प्रॉब्लम आ रही, तो ये ऊपर कोने में वॉल्यूम का बटन है, उसको करें, क्रॉस बन जाएगा। फिर क्लिक करें, ऑन करें, यूँ इंशाल्लाह आपकी आवाज़ जो है वो जाना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ से हम इसको इधर ले जाएंगे। ये आपका मेन होस्ट है, और यहाँ से ये आपकी अभी कनेक्टिविटी हो चुकी है। इधर साइड में जो आप बंदे ज्वाइन है वो आपको यहाँ से नज़र आ जाएंगे। अभी हमारे पास एक इफ्तिखार और C9 प्रो, ये जो है हमारी कॉल चल रही है, हम दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं। तो इस तरह इंशाअल्लाह समझन यहाँ से आपको पढ़ने पढ़ाने में आसानी मिलेगी। तो अगर कोई स्टूडेंट कॉल से निकलना चाहता है, यहाँ से लीव मीटिंग ਜਿਹੜਾ ਚੱਜ ਦੀ ਸ਼ੈ ਸੀ ਉਹ ਦੱਸਣ 'ਚ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲਾਇਆ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਸੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਤੀ। बस ਇੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਐਂਡ ਕਰੋ। ਉਹ ਵਿੱਚ ਐਂਡ करके चली जाएंगी माँ जी वो तो खुद ही हो गई थी बंद। नहीं जी, मेरी बात सुनिए, मैंने आपको बताया था ये चलते चलते इसमें टाइमिंग होती है, कुछ टाइमिंग बाद ये कॉल बंद हो जाती है, 1 मिनट का टाइम 40 मिनट होता है। तो दोबारा से फिर उसको कॉल ये मैंने उनको बता दिया। और ना तो बता साड़ी मिस्टर